हमारे खेत पे। रुको जरा, सब्र करो। और ये हमारा आज का न्यू ब्लॉग है। और ये हमारा ट्रैक्टर है और हम जा रहे हैं गेहूँ बोने के लिए। तब चल आपको दिखाता हूँ कैसे गेहूँ बोते हैं, कैसे क्या होता है। गाइस हम आ चुके हैं गेहूँ बोने के लिए हमारे खेत में। एक गेहूँ की मशीन है, ये हमारे पापा जो ट्रैक्टर चला रहे हैं वो। ये देखो गेहूँ गिर रहा है इसमें से।